और एक चीज और बता दूं आपको, सर ने ही हैज रेड एवरी बुक, हर किताब जो या लिखा गया है लद्दाख के ऊपर, सेंट्रल एशिया के ऊपर, पहाड़ों के ऊपर, हिमालयस के ऊपर. ही इज एक्चुअली यू नो, बहुत कम मिलते हैं ऐसे शख्स जो लद्दाख को बैक ऑफ द हैंड जानते हैं. एक दो टूर मैंने प्रेसिडेंट के साथ बाहर भी किए, इजिप्ट गया था जब प्रेसिडेंट सदात थे वहाँ, और यूगोस्लाविया प्रेसिडेंट टीटो के जमाने में, और प्रेसिडेंट नमेरी सूडान में, और हंगरी के मुझे याद नहीं कौन प्रेसिडेंट था, पर वहां भी गए थे हम. बुडापेस्ट तो आप थे प्रेसिडेंट गिरी के साथ और प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद. तो एक दिन जब मैं एक्सपेडिशन से वापस आया था तो मेरा वजन करीब 10-15-20 पाउंड कम किलो कम हो गया था, और मैं बिल्कुल काला था, सनबर्न. तो उन्होंने कहा भाई तुम्हें क्या हो गया? मैंने कहा मैडम अभी एक्सपेडिशन से आया हूँ. कहाँ गए थे? मैंने कहा यहाँ गया था, नंदा देवी गया था, ऐसा था वैसा था. फोटो लाए हो? मैंने कहा हाँ, आके दिखाओ, उषा भगत को फोन करो, कम एंड शो देम टू मी. हाय फ्रेंड्स, बहुत खास दिन है आज. खास दिन इसलिए है बिकॉज आई हैव कैप्टन आलोक चंडोला. ठीक है, कैप्टन मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ही लाइक्स टू बी नोन बाय हिज फर्स्ट नेम, दैट इज आलोक. एंड ये ही इज फ्रॉम 12 गार्ड्स, इज एन एक्स एनडीए 32nd कोर्स. ठीक है, 1964 व्हेन आई वाज अ 2 ईयर ओल्ड बॉय ही वाज इन एनडीए एंड गॉट कमीशन्ड इन 1968. And somewhere down the line, I think my father would have been your weapon training instructor in NDA. Welcome, sir, to More Talks. Possibly. What a pleasure. Yes, nice. What a pleasure, sir. Nice to meet two generations of guards. Yes, guardsmen. Yes, indeed. So, sir ki khasusiyat, he was ADC to two presidents. He is from 12 Guards of Missile Battalion. He has taken part in Republic Day Parade, marched with the missile. You know, bahut si baatein hain. But basically, he is a mountain guy. Ye pahad chadne wale insaan hain, pahadon mein rahe hain. लद्दाख और हिमाचल और उत्तराखंड में उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी जो है स्पेंड करी है. सर अभी आप टेल अस अबाउट योर एनडीए का थोड़ा सा बताओ, व्हेन डिड यू जॉइन एंड कैसे हुआ? एनडीए वाज 1964 दैट आई जॉइंड एनडीए 32nd कोर्स. एंड फौज का पहले ही शौक था और आउटडोर्स का शौक था, तो फॉर मी इट वाज अ आइडियल प्लेस टू बी. And I enjoyed my stay and training in NDA, and I got good appointments. And since I was interested in mountaineering, and we had an adjutant there who was a mountaineer with a similar background and of course much senior to me, we were open to the idea of doing something adventurous, and we ended up doing two expeditions out of NDA to the mountains. One to Black Peak, which I couldn't go on because I'd broken my nose boxing. With the academy. Yeah, I must tell this. Yes. He's a boxer, wrestler, even as an officer. ये boxing ring में जब तक ये तो खून इनका निकलेगा, तो he's one tough guy. Tough, जैसे कि एक true guards officer होना चाहिए. Anyway, but NDA में तो I got thrashed by the ACA who was Zamani, a Nigerian. Oh. I think he ended up becoming a governor in Nigeria. And anyway, so I couldn't go on that first expedition, but we went. I was on the second expedition from India, which was to Kulu Pomori in 1966. And the Kulu Pomori is on the other side of Rohtang, up the Chandra Valley. And there's a glacier there called the Barashigiri Glacier. So you've got to spend number of days walking up the glacier and avoiding crevasses and avoiding avalanches from the side. And it's a mountain that is, if I remember right, is 21,000. 200 odd feet, and we did the second ascent, the first ascent having been done a few years earlier. And luckily I've been in that area later on, and from the other side, from the south side also, from the Parvati side, and I've seen it from the Pin side, which is in Spiti. So that's a nice area, and of course heavily visited now, especially because of Chandratal, and Chandra and Bhaga of course being two rivers that originate from those mountains. It's a east-west valley, the Chandra out there, and then they become the Chenab lower down, and then come out towards the border of Kashmir and Himachal. So that means NDA se hi sir ne pahadon mein jana shuru kiya. Two expeditions as NDA candidate,
Then one expedition between ND and IMA. Yes, and one before from school also. One from school. When I was 16. When you were 16. And uske baad, I think jitna Ladakh aap ghume ho, पहाड़ों में बहुत कम लोग होंगे देश के अंदर आज. काफी काफी घुमा हूँ वहां पर. मैं स्नो लेपर्ड प्रोजेक्ट पे था, नेशनल वाइल्ड लाइफ एक्शन प्लान पे था. ये जो स्नो लेपर्ड प्रोजेक्ट जो था, ये सरकारी प्रोजेक्ट था, सेंट्रल गवर्नमेंट का. ऑन द ग्राउंड इट वाज ऑपरेटेड बाय द वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट विद द मनी फ्रॉम PL-480 फंड्स दैट वर लाइंग विद द US एम्बेसी हियर फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी एज पार्ट ऑफ द रेगन गांधी इनिशिएटिव. So I was lucky to be selected to or co-opted to write the proposal, which got approved by all authorities. And then my expertise is not as a wildlife guy, but more as a person who knows the terrain, who knows the landscape, and who knows the species a little bit, is the scientist who I managed. And I was happy that we made a good team. Of course, they've all written books and become famous, and I've watched them. I've earned from their learnings. And I feel very satisfied that they're doing very well and are now known as experts in the field. और एक चीज और बता दूं आपको, सर ने, he has read every book, हर किताब जो या लिखा गया है लद्दाख के ऊपर, सेंट्रल एशिया के ऊपर, पहाड़ों के ऊपर, हिमालयस के ऊपर. He is actually, you know, बहुत कम मिलते हैं ऐसे शख्स जो लद्दाख को back of the hand जानते हैं. अब सर आपका क्या है जो आप वर्ल्ड रिकॉर्ड रखना चाहते हो उसमें? What is your role and what are you looking forward? For me, मेरे लिए तो ये क्या कहते हैं, return to the wilds in a sense after many years. And जो रास्ते जिन पे पगडंडियाँ थी, जिन पे हम चलते थे, high passes cross करते थे, in the course of 15, 18, 20 days, अभी वो हम एक झटके में वहाँ सड़कें बन गई हैं, गाड़ियाँ जाती हैं, तो अब शौक से पैसेंजर बन के जाएंगे. ये मेरे साथी जो गाड़ियाँ चलाएंगे, इनको ज़्यादा एक्सपीरियंस है मुझसे गाड़ी चलाने में और माउंटेन ड्राइविंग में. मुझे भी थोड़ा बहुत तजुर्बा है. 30 साल पहले मेरे पास एक ट्रक होता था, उसमें मैं पूरा लद्दाख घूमता था. मर्सिडीज यूनोमॉक ट्रक था, पेट्रोल गजलर था, और 8 फॉरवर्ड गियर्स, 4x4 डिफरेंशियल लॉक, PTO एट द बैक एंड समटाइम्स अ विंच इन फ्रंट इफ आई हैड दैट स्प्लिट फेंडर फॉर द फ्रंट. और 1957 का विंटेज का था. उसको मैंने कबाड़ी से खरीदा था बरेली में, और उसमें काफी हिस्से पुर्जे डाल करके उसको चालू किया था. और जो उसका जो जाना था अच्छा था, वहां चलता था लद्दाख में अच्छा, पर लाते समय उसके जो व्हील ड्रम्स थे उनके लॉक टूट गए, तो और ब्रेक खत्म हो गया. ब्रेक मास्टर सिलेंडर जो ब्रेक का था और जो व्हील सिलेंडर्स थे उनमें कोई दम नहीं था, रबड़ घिस गया था. तो फिर आपने, मैं पूरा गियर में लाया गाड़ी लद्दाख ले टू दिल्ली. आई केम विदाउट ब्रेक्स, टोटली ऑन गियर उस ट्रक के अंदर. जी बिल्कुल. तो लेफ्ट हैंड ड्राइव था तो, और ओपन ट्रक था एकदम खुला. और ये बता दो सर, कई एक्सपेडिशंस में 23,000-24,000 फुट के ऊपर, इज अ माउंटेन मैन, ये सर्दी में भी आउटडोर रह चुके हैं उस टाइम पे, जबकि क्लोथिंग भी उस टाइप का नहीं था, ना ही वो फैसिलिटीज थी. और अब ये लोग अपनी टीम के साथ, सर सीनियर मोस्ट है इस टीम में, ये लोग जा रहे हैं 40 पासेस इन्होंने कवर करने हैं 30 डेज के अंदर, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड अटेम्प्ट कर रहे हैं. सर व्हाट अ स्पिरिट, एंड पहली तो गार्ड्समैन, ऊपर से फौजी, ये तो बहुत ही मजे की बात. और अभी भी सर का जो ग्रिप है ना, ये सब मानना पड़ेगा. आपने ना, मेरे किसी दिन मैं आपको क्लास में बुलाऊंगा, आपने बच्चों को पर्सनैलिटी डेवलपमेंट सिखानी. किस एज में भी ये जोश कहाँ से है सर आपके पास, ये सो फुल ऑफ एनर्जी? यू नो सराउंडिंग्स हैं, व्हेन यू आर इन एनर्जाइज्ड सराउंडिंग्स विद एनर्जाइज्ड पीपल, यू आर ऑटोमेटिकली शेयर देयर एनर्जीज, यू रिसीव देयर एनर्जीज एंड यू गिव देम योर एनर्जीज, बोथ वर्क्स एज अ टू वे स्ट्रीट. एग्जैक्टली, मैं भी यही कहता हूँ ना, एनर्जी ट्रांसफर होती है बिल्कुल जब पॉजिटिव लोगों के साथ होते हैं. बिल्कुल. तो सर आप थोड़ा सा लास्ट मुझे बताओ, आप राष्ट्रपति भवन में रहे, एडीसी टू टू प्रेसिडेंट्स, वो थोड़ा इफ यू कैन टेल माई ऑडियंस, how was that experience staying in Rashtrapati Bhavan, and Indira Gandhi ke sath aapka kya connection tha, ye do cheeze aap bataoge. Wahan Rashtrapati Bhavan mein thoda time lagta hai settle down hone mein, par main achhi tarike se settle down ho gaya tha. And both the presidents I served were very very fond of their ADCs, and they treated us like family. Aur wahan se bhi maine do teen expeditions ki thi Rashtrapati Bhavan se,
एक माउंटेनियरिंग एक्सपेडिशन एयरफोर्स सेंट्रल स्कूल से ले गया था, जब मेरे पुराने टीचर वहाँ प्रिंसिपल थे मिस्टर डॉक्टर हरी लाइन, तो वो हम बारा बंगाल की तरफ जाना था पर हम देव टिब्बा की तरफ पहुंच गए कुल्लू वैली में, तो वहाँ बच्चों के साथ मैंने काफ़ी सीखा, काफ़ी उनको जो मुझे आता था सिखलाया। उसके बाद दो एक्सपेडिशन मैंने नंदा देवी की हैं 1975 में, फ्रेंच स्कूल ऑफ स्कीइंग एंड माउंटेनियरिंग इकोल नेशनल जो है शमोनी में उनके लीडिंग क्लाइंबर्स के साथ, और दूसरी एक्सपेडिशन 1976 में जैपनीज अल्पाइन क्लब के साथ, जबकि हमने ट्रेवर्स किया पूरा नंदा देवी ईस्ट से लेके नंदा देवी मेन समिट तक। मतलब ऐसा ये राष्ट्रपति भवन में रहने का फायदा था कि आप इंटरनेशनल एक्सपेडिशन कर पाए, परमिशन वगैरह लेना आसान था या ना? कोई तो ऑफिशियल था वो सब, जो हमारे जो जो माउंटेनियरिंग फाउंडेशन के प्रेसिडेंट थे वो एक्स डिफेंस सेक्रेटरी थे एच सी सरीन, तो परमिशन में कोई दिक्कत नहीं थी, उन्हीं की वजह से ये इंटरनेशनल एक्सपेडिशन बन पाई। और फिर राष्ट्रपति भवन में तो बहुत तजुर्बा मिला, बहुत लोगों को मिला, थोड़ा सीखा हम लोगों ने, और थोड़ा आंखें खुल गई। एक दो टूर मैंने प्रेसिडेंट के साथ बाहर भी किए, इजिप्ट गया था जब प्रेसिडेंट सदात थे वहाँ, और यूगोस्लाविया प्रेसिडेंट टीटो के ज़माने में, और प्रेसिडेंट नमेरी सूडान में, और हंगरी के मुझे याद नहीं कौन प्रेसिडेंट था, पर वहां भी गए थे हम बुडापेस्ट। तो आप थे प्रेसिडेंट गिरी के साथ और प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद के, दोनों टू प्रेसिडेंट, बड़ी रेयर अपॉर्चुनिटी होती है। अब सर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप मेरे को बाहर मेंशन कर रहे थे कि आपका इंदिरा गांधी के साथ क्या कनेक्ट था, श्रीमती इंदिरा गांधी के साथ, वो आपकी बुक्स पढ़ती थी? वो उनकी आदत थी, पहले तो जब आती थी राष्ट्रपति भवन फिल्म देखने आती थी, नीचे बेसमेंट में हमारा सिनेमा हॉल था, तो जब मेरी ड्यूटी होती थी तो मैं जाता था उनको रिसीव करने नीचे ले जाता था। तो एक दिन जब मैं एक्सपेडिशन से वापस आया था तो मेरा वजन करीब 10-15-20 पाउंड कम हो गया था, और मैं बिल्कुल काला था, सनबर्न। तो उन्होंने कहा भाई तुम्हें क्या हो गया? मैंने कहा मैडम अभी एक्सपेडिशन से आया हूँ। कहाँ गए थे? मैंने कहा यहाँ गया था, नंदा देवी गया था, ऐसा था वैसा था। फोटो लाए हो? मैंने कहा हाँ, आके दिखाओ, उषा भगत को फ़ोन करो, कम इन शो देम टू मी। तो मैं वहाँ उनको दिखाई अपनी जो फोटोज़ थी, अपनी जो स्लाइड्स थी, तो फिर उस टाइम से ये हो गया कि उनको बुक्स में इंटरेस्ट था बहुत, पहाड़ की बुक्स, माउंटेनियरिंग की बुक्स, एक्सप्लोरेशंस की बुक्स, सेंट्रल इंडिया की बुक्स, और मेरे यार दोस्त थे काफ़ी बाहर विदेशी जो आते थे, किसी का वाइल्ड लाइफ में इंटरेस्ट था, किसी ने फिल्म बनाई थी, किसी ने बुक लिखी थी, किसी ने एवरेस्ट क्लाइम किया था कोई, और तो मुझे स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस थे कि जो कोई ऐसा इंटरेस्टिंग आदमी आता है तो उनको ले आओ। तो मैं कभी स्कूटर में, कभी कार में, कभी बोरोड कार में ले जाता था पीएम के घर, प्राइम मिनिस्टर के घर स्कूटर पे लेके जाते थे श्रीमती इंदिरा गांधी से मिलने के लिए। हाँ, तो वो 10-5 मिनट रहती थी, चाय पीती थी, फिर भाग जाती थी अपने डेली रूटीन में, तो उनको ब्रेक मिल जाता था हम जैसों के साथ, जो कि जिनका इंटरेस्ट सरकार से और बाहर था और एक्सप्लोरेशन और आउटडोर्स में था। सो वंडरफुल, सो व्हाट एन एक्सपीरियंस। और आप जब ये खत्म करेंगे एक्सपेडिशन, उसके बाद आपसे दोबारा हम डिटेल में बात करेंगे। और ये 40 पासेस का एक्सपेडिशन है 31 डेज में, एंड इसमें चार ऑफिसर्स हैं, चारों एक्स एनडी हैं, अलग अलग एज के हैं, लेकिन अलग अलग एज में अलग अलग क्या कहते हैं दौर के हैं। ठीक है सर, तो 1964 के हैं, और आगे भी मैं सबसे आपकी बात करूंगा। सर थैंक यू वेरी मच फॉर दिस वंडरफुल, ऑल द बेस्ट, आई लव योर स्पिरिट सर। और ये क्या जय गरुड़, जय गरुड़, थैंक यू सर, थैंक यू, जय पहला हमेशा पहला, हमेशा पहला, थैंक यू।